बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज के इस वीडियो में हम क्यू मोबाइल E990i की अनबॉक्सिंग करेंगे और इस फ़ोन के बारे में आपको बताएंगे कि इस फ़ोन की प्राइस कितनी है, इस फ़ोन का डिस्प्ले साइज़ कितना है, बैटरी कितने एमएच की इस्तेमाल हो रही है और इस फ़ोन का जो डिज़ाइन है वो कैसा है। सबसे पहले हम इस डिवाइस का कलर चेक करते हैं कि इस बॉक्स के अंदर किस कलर के अंदर फ़ोन अवेलेबल है। जी, ये जो फ़ोन है डार्क ग्रे प्लस ब्लैक कलर के अंदर अवेलेबल है। E990 टोटल 3 कलर्स के अंदर अवेलेबल है। ग्रे कलर है, व्हाइट कलर है और ब्लू कलर है। टोटल 3 कलर्स के अंदर अवेलेबल है। 1 साल की वारंटी इस फ़ोन की है। पीटीए से अप्रूव्ड है और पाकिस्तान में ये फ़ोन बना है। कुछ इस फ़ोन के जो फीचर्स हैं उनके ऊपर नज़र डालते हैं कि इस फ़ोन के जो फीचर्स हैं वो ये हैं। 2.4 इंच इस फ़ोन का डिस्प्ले है, वायरलेस एफएम रेडियो दिया गया है, पावरफुल स्पीकर है, ड्यूल सिम सपोर्टेड है, 1400 एमएएच इसकी बैटरी है, 1400 एमएएच बैटरी जो कि बहुत कम कैपेसिटी की बैटरी है। अभी तो आम नॉर्मल 2.4 वाले जितने फ़ोन्स आ रहे हैं 3000 एमएएच बैटरी से कम नहीं आ रहे। MP3 MP4 सपोर्टेड है, पावरफुल टॉर्च लाइट है। मेमोरी कार्ड जो ये फ़ोन सपोर्ट करेगा वो 32 जीबी तक करेगा। 2000 कॉन्टैक्ट आप इसके अंदर सेव कर सकते हैं, यानी कि 2000 फ़ोन नंबर आप इसके अंदर सेव कर सकते हैं। तो चलते हैं सबसे पहले इस फ़ोन को अनबॉक्स करते हैं। अनबॉक्स करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकन को क्लिक कर दिया करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो फ़ोन को करते हैं अनबॉक्स। जी व्यूअर्स, बॉक्स को हमने अनरैप कर दिया। अभी हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं और फ़ोन की जो लुक वगैरह वो चेक करते हैं। बॉक्स को हमने ओपन कर दिया, डिवाइस को करते हैं साइड पे और चेक कर लेते हैं कि इस डिवाइस के अंदर एक्सेसरी की सूरत में क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं। जी, एक चार्जर है और बैटरी है और कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह, यूज़र मैनुअल गाइड और वारंटी कार्ड वगैरह ये कुछ चीज़ें इस डिवाइस के साथ दी गई हैं। बैटरी 1400 एमएच की है और देखने में 1400 की भी नहीं लग रही क्योंकि बहुत स्लिम सी बैटरी, हल्की सी बैटरी डाली गई है। अब हम इस फ़ोन की लुक देखते हैं कि लुक के लिहाज से ये फ़ोन कैसा है। जी, क्यू मोबाइल E990 मेटेलिक बॉडी के अंदर ये फ़ोन बना हुआ है। स्लिम डिज़ाइन है, ग्रे कलर के अंदर अवेलेबल है। ग्रे प्लस ब्लैक कलर है, बैक साइड ब्लैक कलर के अंदर है और डाउन साइड से और अपर साइड से ये फ़ोन ग्रे कलर के अंदर है, बैक साइड से और फ्रंट साइड जो इसकी ग्रे है। इसके बाद जो डिस्प्ले है वो ब्लैक कलर के अंदर है, कीपैड ग्रे कलर के अंदर है। डाउन वाली साइड पे यहाँ पे हैंड फ्री लगेगी और यहाँ पे चार्जर लगेगा, माइक्रो केबल इसके अंदर इस्तेमाल होगी और हल्की सी टॉर्च लाइट इस फ़ोन के साथ दी गई हो। ठीक है, स्लिम फ़ोन है, लेकिन इस फ़ोन की जो बैटरी है, फ़ोन दिखने में स्लिम लग रहा है लेकिन इस फ़ोन की जो बैटरी की कैपेसिटी है वो बहुत कम है। कैमरे का डिज़ाइन है और साथ फ्लैश लाइट दी गई है और दोनों साइडों पे ये स्पीकर का डिज़ाइन दिया गया है कैमरे के साथ। ये साइड से फ़ोन है, स्लिम सा फ़ोन लग रहा है, मेटल बॉडी के अंदर है। ड्यूल सिम सपोर्टेड ये फ़ोन है, सिम 1, सिम 2 और मेमोरी कार्ड यहाँ पे आप लगा सकते हैं 32 जीबी तक। तो ये कुछ स्पेसिफिकेशन इस फ़ोन की थी, फर्स्ट लुक थी जो कि हमने आपको चेक करवाई है। तो अभी हम इस फ़ोन के अंदर बैटरी डालते हैं, बैटरी डाल के इसका रिव्यू करते हैं, रिंगटोन्स वगैरह चेक करते हैं, अलार्म के साथ क्या रिंगटोन डाली गई है, कैलेंडर के साथ कौन-कौन सी ऑप्शन दी गई हैं, वो सारी चीज़ें चेक करते हैं। फ़ोन को हमने ऑन कर लिया और कंप्लीट इसकी सेटिंग कर ली। अभी वन बाय वन इस फ़ोन की जो स्पेसिफिकेशन है उनका रिव्यू करते हैं। सबसे पहले हम इस फ़ोन के अंदर कॉन्टैक्ट्स की मेमोरी चेक करते हैं कि कॉन्टैक्ट्स की कितनी मेमोरी है। मेमोरी स्टेटस में जाके ये चीज़ें चेक कर लेते हैं कि कॉन्टैक्ट्स कितने इसके अंदर सेव आप कर सकते हैं। जी, 2000 कॉन्टैक्ट आप इस फ़ोन के अंदर सेव कर सकते हैं। 2000 कॉन्टैक्ट की ऑप्शन दी गई है इस फ़ोन के अंदर। अब हम इस फ़ोन के अंदर मैसेज का स्टेटस चेक करते हैं कि मैसेज की कितनी मेमोरी दी गई है इस फ़ोन के अंदर, वो चेक करते हैं। मैसेज में जाते हैं, मैसेज सेटिंग में जाके चेक करते हैं कि कितने मैसेज आप सेव कर सकते हैं इसके अंदर। जी, जो मैसेज की कैपेसिटी है वो 500 मैसेजेस आप इस फ़ोन के अंदर सेव कर सकते हैं। एक तो मैसेज की कैपेसिटी इस फ़ोन के अंदर कम दी गई है, दूसरा इस फ़ोन का जो बैटरी की कैपेसिटी है वो बहुत कम है। मैक्सिमम ये जो फ़ोन है इसकी बैटरी जो है 1 आधा दिन निकालेगी क्योंकि 1400 एमएच बैटरी इस फ़ोन की साथ लगाई गई है। इसके बाद क्यू एप्स है, क्यू एप्स में गेम्स डाली गई हैं। गेम्स के अंदर F1 रेस वाली गेम है, पज़ल वाली गेम है और मैजिक सुशी, ये 3 गेम्स इस फ़ोन के अंदर डाली गई हैं। किंग टॉकर की ऑप्शन डाली गई है, मोबाइल ट्रैकर है, मैजिक वॉइस है। जी, मैजिक वॉइस वाली ऑप्शन दी गई है। मैन वी मैन चाइल्ड, मतलब इस फ़ोन के अंदर आप जो है वो वॉइस चेंजर इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरे अल्फाज में वॉइस चेंजर को उन्होंने मैजिक वॉइस लिखा है, वॉइस चेंजर की ऑप्शन डाली गई है। इसके बाद स्केड्यूल एसएमएस है, सुपर बैटरी, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग, पीर कंट्रोल, डाटा प्रोटेक्शन और कीपैड ब्लिंकिंग वगैरह, ये कुछ ऑप्शन दिए गए हैं क्यू एप्स के अंदर। कैमरा चेक करते हैं। इस फ़ोन का जो कैमरा है वो वीजीए कैमरा होता है कीपैड फ़ोन के साथ और ना होने के बराबर होता है, ऐसे फीचर्स एक दिया होता है। ऑर्गेनाइज़र में जाते हैं, ऑर्गेनाइज़र में अज़ान का अलार्म दिया गया जो कि एक अच्छी चीज़ है।
कि अजान अलार्म दिया गया है साथ। इसके बाद अलार्म है, अलार्म के साथ चेक करते हैं कितनी किस्म की रिंग टून डाली गई। जी, अलार्म के साथ एक ही रिंगटोन लगाई गई है ट्रेडिशनल के नाम से। कैलेंडर्स की ऑप्शन दी गई है। कैलेंडर के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं? व्यू है, व्यू ऑल है, ऐड इवेंट आप कर सकते हैं, डिलीट इवेंट कर सकते हैं, जंप टू डेट है, गो टू टुडे है, गो टू वीकली है, स्टार्ट ऑफ वीक है। काफ़ी ऑप्शंस कैलेंडर्स के साथ दी गई हैं। अमूमन 3 ऑप्शंस होती हैं लेकिन इस फ़ोन के साथ 6-7 ऑप्शंस दी गई हैं कैलेंडर के साथ। कैलकुलेटर है, वर्ल्ड क्लॉक है और टॉर्च लाइट है। टॉर्च लाइट चेक करते हैं कि इस फ़ोन की जो टॉर्च लाइट है वो कैसी है। जी, टॉर्च लाइट बिल्कुल आपको पहले ही बताया कि हल्की सी टॉर्च लाइट है। टॉर्च लाइट आप कह सकते हैं कि ना होने के बराबर इस फ़ोन के साथ लगाई गई है। इसके बाद सर्विसेज़ की ऑप्शन दी गई है, म्यूज़िक है, मीडिया के अंदर क्या-क्या है, वीडियो प्लेयर के ऑप्शन है, एफएम रेडियो है, इमेज व्यूअर है और साउंड रिकॉर्डर है। एफएम चेक करते हैं कि एफएम वायरलेस बताया गया, काम करता है नहीं। जी, एफ़एम वायरलेस है, एफ़एम के लिए आपको किसी किस्म की हैंड फ्री की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वायरलेस एफ़एम है, बगैर हेडफ़ोन के वर्किंग करेगा। प्रोफ़ाइल्स है, प्रोफ़ाइल्स में जाके चेक करते हैं कि रिंगटोन्स कितनी किस्म की डाली गई हैं, कॉल रिंगटोन्स कितनी किस्म की हैं। ये थी जी कॉल रिंगटोन जो कि आपको चेक करवा दी है, इस फ़ोन के अंदर 5 कॉल रिंगटोन्स डाली गई हैं। सेटिंग में देखते हैं कि सेटिंग के अंदर क्या-क्या चीज़ें डाली गई हैं। जी, ड्यूल सिम सेटिंग है, फ़ोन सेटिंग में क्या है, टाइम डेट है, लैंग्वेज लैंग्वेज 2 ही हैं। इस फ़ोन के अंदर इंग्लिश और उर्दू 2 लैंग्वेजेज़ डाली गई हैं। डिस्प्ले है, शॉर्टकट्स हैं, शॉर्टकट्स में अलार्म, ब्लूटूथ, कैलेंडर, कैलकुलेटर, प्रोफाइल्स वगैरह ये चीज़ें डाली गई हैं। डेडिकेटेड कीज़ है, मेन्यू वाले बटन को लेफ्ट, राइट, अप, डाउन करेंगे तो इसमें से डायरेक्ट आप कुछ चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें शॉर्टकट है, कैमरा है, ब्राइट मैसेज है और म्यूज़िक वगैरह ये कुछ चीज़ें हैं। एलसीडी बैकलाइट है, एलसीडी बैकलाइट को आप कम ज़्यादा करना चाहें तो वो कर सकते हैं। डिस्प्ले की ब्राइटनेस वगैरह, मेन्यू वाइब्रेशन है, लॉक कीपैड बाई एंड की है और स्केड्यूल पावर ऑन ऑफ है। सिक्योरिटी की सेटिंग डाली है, कनेक्टिविटी है, कॉल सेटिंग है और रीसेट सेटिंग की ऑप्शन डाली गई है। ये कुछ चीज़ें सेटिंग के अंदर डाली है। तो ये थे जी कुछ इस फ़ोन की फीचर्स जो कि हमने आपको बताए हैं। ओवरऑल जो फ़ोन है स्लिम सा फ़ोन है, छोटा सा फ़ोन है। प्राइस के लिहाज से बहुत कॉस्टली फ़ोन है, इस फ़ोन की जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा है। अगर कंपेयर किया जाए मार्केट के मौजूदा टाइम को, तो इस फ़ोन की जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा है। कीपैड चेक कर लेते हैं और इसके बाद आपको इस फ़ोन की प्राइस के बारे में बताएँगे कि इस फ़ोन की प्राइस कितनी है। जी, कीपैड इस्तेमाल करने में ठीक है, कीपैड को इस्तेमाल करने में कोई इश्यू नहीं होगा, क्योंकि सेपरेट कीपैड है, लेकिन कीपैड का जो फ़ॉन्ट साइज़ है वो नॉर्मल है, बड़ा फ़ॉन्ट साइज़ नहीं है। तो अब हम इस फ़ोन की जो प्राइस है, प्राइस की बात करते हैं कि इस फ़ोन की जो प्राइस इस फ़ोन की अभी मार्केट में चल रही है ₹3600 जो कि बहुत ज़्यादा है। राउंड अबाउट ये जो फ़ोन था, ये 25-2600 की प्राइस में होना चाहिए था और कुछ अच्छी चीज़ें डाली गई हैं, जैसे अज़ान का अलार्म वगैरह। तो आज की वीडियो में इतना ही, उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब किया करें। अल्लाह हाफ़िज़।